ओ फक मैन, सामने देखने में और भाई कैमरे में देखने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है यार। सेम है, एक एक चीज़ भाई टेप करवाई है। सबसे ज़्यादा सही लगे मेरे को ये एलॉय। तो गाइस आप कमेंट करके बताना है। ये पेंट वगैरह करा दिया है? हाँ, हम घर से मरने निकले हैं। गैस उतर गया बंदा। बैठो भाई, क्या हुआ? नहीं है, मैं नहीं बैठूंगा। पहले आपने बोला जानू पीछे बैठना है, तो फिर उतरे की वजह डरे नहीं हो? वो पाइप पे बच गई थी भाई। पाइप पे छोड़ो, जिस हिसाब से सिटी पहुंचे ना 2 मिनट में।